लोटे थे जब भरत नगर को प्रस्थान प्रभू कर चुके थे वन को नगर को जैसे मरघट देखा रोता हुआ व्रक्षवट देखा पुश्प लताए पक्छी पसु सब मरघट जैसा पनघट देखा अब व्यकुलता से भरे हरदय में सूरज को संकोच उदय में जाने क्या विब्दा आई है बस असान्ति फैली है उर्मे और अधीर हरदय नैनों में जल भर पहुँचे जब भवनों के अंदर मा जटपट दोड़ी चली आई समाचार आने का सुनकर मा से मिल सब कुछ फिर पूछा नगर में हर कोई रोता क्यूं है और भाईया पिता कहा है मेरे तेज तुम्हारा खोता क्यूं है मा ने फिर विस्तार से कहा खुशी खुशी संसार से कहा वर थे मेरे उधार ये कहा मिले थे जो उपहार में कहा और मैंने थे दोवर यूं मांगे कि पूरी हो जीवन की आस पुत्र भरत का राज तिलक हो और राम को हो वनवास पिता ने अपना वचन निभाया पुत्र तुम्हे राज तिलक मिला है है राम कृपा पर लोग सिधारे नियती से बस एक यही गिला है अब भरत की मनोदशा सुनिए सुनकर ऐसा वज्जर पात बस आंसू जर जर बैखते हैं आखों में जलती है जौला मुख से कुछ न कहते हैं सहसा जगे स्वपन निद्रा से समझे अब क्या हुआ नगर को स्वैम को समझें दोशी सबका काटे आत्म गलानी अंतर को मा से बोले कि जिस भरता को मैंने पूजा उनको ही वनवास दे दिया राज तिलक न किया है मेरा बलकि मुझको तरस दे दिया और कैसे पिता ने तेरी मानी कैसे पिता ने तेरी मानी मस्तक तेरा कटा क्यो नहीं और कहते ऐसी अपरी बातें कलेजा तेरा फटा क्यो नहीं और विचार इतने तुछ थे तेरे देखो हम सब कहीं खो गए मुँँ में कीडे ना पड़े तेरे जीब के टुकडे नहीं हो गए और पिता मेरे थे धर्म परायन और भाई स्वयम थे राम पिता मेरे थे धर्म परायन और भाई स्वयम थे राम उसकी माता तू कहलाई इतने बुरे थे मेरे का अब तो अब तो अपने जीवन भर को आत्म गलानी में जलूँगा मैं बस राम को जीवन सौप सौप के राम राम ही जपूंगा मैं अब संभव है कि भईया मुझको पहले सा अनुराग न दें संभव है कि भईया मुझको पहले सा अनुराग न दें ये भी भई है कि अब कहीं भईया मुझको त्याग न दें ये भी भय है कि अब कहीं भाईया मुझको त्याग न दे माता तेरी कुटिलाई ने दुखी धरा आकाश कर दिया ये राज तिलक देकर के मुझको तूने मेरा नाश कर दिया जैसिया राम